मैं एक चीज़ से बहुत डरता हूँ। मुझे वो किसी राक्षस की तरह खाने को आती है, लेकिन उस दिन हज़ारों बार उससे डर के भागने के बाद आखिरकार मैं अपने इसी राक्षस के सामने खड़ा था, जैसे वो वहाँ मौजूद ही ना हो। पुरानी मान्यता कहती है जब इंसान अकेला होता है उसे अपने ही कई रूपों का सामना करना पड़ता है, प्रेम, शर्म और सबसे गहरा डर। ചിന്തി പൊരി ചിന്തണ ജോലകൾ ചിന്താരകൾ ചോക്കണതോ। आज भी शायद ऐसा ही हो रहा है। आज हवा में कभी बेचैनी है तो कभी शांति। सूरज ऐसा लग रहा है जैसे कभी निकला ही ना हो, और ये पेड़ जैसे किसी विशाल जीव के सर लग रहे हैं। मुझे यह आभास हुआ जैसे मेरे अलावा कोई और चीज़ भी है इस जगह। शुरुआत में यह डर सिर्फ एक परछाई लगता है, परछाई जिसे मैं नज़रअंदाज कर देता हूँ। जैसे जैसे मैं इस रास्ते पे आगे बढ़ रहा हूँ, ये परछाई मेरे और करीब आती जा रही है। इतनी बेचैनी मुझे नहीं याद मुझे कब हुई थी। दिल की धड़कन मुझे मेरे कानों में सुनाई दे रही है, और मेरे विचार ऐसा लग रहा है मेरे कान के पास आके चीख रहे हैं। मैं भागता हूँ जितना तेज़ हो सकता है उतना, जैसे हर गलती हर असफलता से आज तक भागता आया हूँ। अभी ये आवाज़ें इतनी तेज हैं मैं इन्हें नज़रअंदाज नहीं कर पा रहा हूँ। कोई नहीं है दूर दूर तक, और ये जंगल भी गहरा होता जा रहा है। रोशनी तो मानो कभी पहुँची ही ना हो ज़मीन पर। मुझे हिम्मत बांधनी होगी इससे सामना करने की, क्योंकि मैं ये अच्छे समझ गया हूँ मैं इससे दूर नहीं भाग सकता। खामोशी में मेरा डर मुझसे बात करता है। अक्सर वो शायद किसी चेहरे में मुझे दिख जाता है, मेरा दोस्त, वो अनजान इंसान, मेरा परिवार पूछता है, तुझे क्या लगता है तो होगा कभी कामयाब? फिर आती है वो खामोशी जो चीख से भी ज़्यादा तेज़ लगती है। दिल धड़कता है पर आवाज़ नहीं निकलती। इसी खामोशी में डर अपना असली रूप दिखाता है। अब मैंने इससे लड़ना छोड़ दिया है। मैं चाह के भी कुछ नहीं कर सकता। अब वो आता है अलग अलग रूप में, हमेशा के लिए मेरे अंदर अपना मकान बनाने। मेरी यहाँ से निकलने की सारी उम्मीद ख़त्म हो गई है। तभी मुझे एक महान पुरुष की बात याद आ जाती है। जिंदगी के हर मोड़ पे तुझे दर्द सताएगा, और उसी दर्द का फायदा बिना चूके ये डर उठाएगा। तुझसे कहेगा कि तू आगे कुछ नहीं कर पाएगा, पर क्या वो लिख कर दे पाएगा कि तू हार जाएगा? मैं भागा, मैं गिरा, पर आखिर में मैं खामोशी को सुन पा रहा हूँ, और इसमें एक ही आवाज़ है, मेरी अपनी।